শারদীয় দুর্গোৎসব শান্তিপূর্ণভাবে অতিবাহিত করার লক্ষ্যে প্রশাসনের তরফ থেকে পূজা উদ্যোক্তাসহ সর্বস্তরের জনগণের সার্বিক সহযোগিতা আহ্বান করেছেন প্রশাসন রবিবার সার্বিক পরিস্থিতি নিয়ে সাংবাদিকদের অবগত করেন পশ্চিম জেলার জেলা শাসক ডক্টর বিশাল কুমার এবং পশ্চিম জেলার জেলা পুলিশ সুপার ডক্টর কিরণ কুমার পূজা রাজ্যের জাতি উপজাতে উভয় অংশের মানুষের এক মিলন মেলার উৎসব এটি মূলত হিন্দু বাঙালিদের প্রধান উৎসব হলেও হিন্দু মুসলিম বৌদ্ধ খ্রিস্টান সহ সকল ধর্মবর্ণের মানুষজন এই উৎসবের আনন্দ ভাগ করে নেন উৎসবকে কেন্দ্র করে ইতিমধ্যেই সব অংশের মানুষের মধ্যে উৎসাহ উদ্দীপনা শুরু হয়ে গেছে বাজারে বিশেষ করে কাপড় প্রসাধন সামগ্রী জুতাসহ অন্যান্য দোকানগুলিতে ক্রেতা বিক্রেতাদের ভিড় পরিণত হচ্ছে ক্লাব ও পূজা উদ্যোক্তাদের পুজোর প্রস্তুতি প্রায় চূড়ান্ত পর্যায়ের দিকে রাজ্য সরকার এবং প্রশাসনের তরফ থেকে কারোর কাছ থেকে বলপূর্বক চাঁদা আদায় না করতে কঠোর নির্দেশ জারি করা হয়েছে তদুপরি সরকারের নির্দেশ উপেক্ষা করে আগরতলা শহর ও স্থানে কয়েকটি ক্ষেত্রে জোর করে চাঁদা আদায়ের অভিযোগ মিলেছে জেলা প্রশাসন ও আরক্ষা প্রশাসন এসব বিষয়ে পুনরায় পুজো উদ্যোক্তাদের চূড়ান্তভাবে সতর্ক করে দিয়েছে নির্দেশিকা অমান্য করলে পুজো বন্ধ করে দেওয়ার কথাও বলা হয়েছে পাশাপাশি পূজা মৌসুমে যাতে দোকানপাটে ক্রেতা বিক্রেতাদের কোনো ধরনের ব্যাঘাত না ঘটে সেই লক্ষ্যে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ও সংগঠনগুলিকে তাদের কর্মসূচির জনবহুল বিশেষ করে ব্যবসায়িক এলাকার পাশাপাশি না করার জন্য প্রয়াস প্রশাসনের তরফ থেকে অনুরোধ করা হয়েছে সোশ্যাল মিডিয়া কে থ্রুই আমি ডোনেশন হয় প্রেসার ঢালা যা और हाईलाइटेड दो तीन केसेस भी अगरतला में हुए हैं और कई जगहों पे और भी देखा गया है कि इस तरह के प्रेशर प्रैक्टिस किए जा रहे हैं मैं आपके माध्यम से सभी आम जनता को बताने की कोशिश करूँगा कि जो सरकार और प्रशासन इसके अगेंस्ट में स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहा है जो भी क्लब या जो भी ऑर्गेनाइजेशन इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं उनके खिलाफ पुलिस कार्रवाई की जा रही है और हम आपसे श्योर करते हैं कि इसी ऐसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को पूजा की व्यवस्था नहीं करनी दी जाएगी जो इस तरह के इलीगल या प्रेशर टैक्टिक्स यूज़ करके पूजा कर का कंट्रीब्यूशन लेते हैं आ, मैं उम्मीद करूँगा कि इसमें सभी ऑर्गेनाइजेशंस भी हमारा साथ देंगे इसमें हम लोग जैसे रानी बाजार में भी आपने देखा हमने बहुत अच्छे से हैंडल किया है इसमें आ, आ, कोई भी कैजलिटी नहीं हुआ है और उसके बाद भी हमारा इंटेलिजेंस बहुत अलर्ट है हम लोग अभी डिफरेंट जो सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन से उनसे भी हमारा टच है आई है एस भी है और बीएसएफ का इंटेलिजेंस है आसाम राइफल्स का सबके साथ हमारा जॉइंट ये चलता है मीटिंग चलता है और हम लोग भी शेयर करते हैं वो लोग भी शेयर करते हैं एज ऑफ नाउ सिचुएशन बिल्कुल ठीक ठाक है कोई भी डरने का ये नहीं है हम लोग भी बहुत अलर्ट है और बॉर्डर में भी बी और टी दोनों मिल डेली ऑलमोस्ट डेली स्पेशल ऑपरेशन करते हैं तो जो भी रूमर्स है रूमर मॉगरिंग्स के ऊपर हम लोग बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है फॉल्स रूमर्स जो देते हैं अभी भी हम लोग बोल रहे हैं फॉल्स रूमर्स जो भी देते हैं इमीडिएट एक्शन लेंगे और हम सिटीजन सबको बोलते हैं कि जब भी आपको ऐसा कोई खबर आता है तो आप वेरीफाई कीजिए इमीडिएटली आप उस पर एक्शन मत लीजिए so so nah, अभी थ्रेट नहीं है वी हैव थ्रेट्स अभी पूरा पीसफुल माहौल है एंड वी आर रेडी टू टाई अगर ऐसा कुछ रूमर्स भी आता है वी आर रेडी टू ये वी टेक केयर ऑफ इट इनफ पुलिस फोर्स देर एवरी वे इट इज डिप्लॉयड वी आर अलर्ट एवरी बिट